अमेरिका में जातिवाद के खिलाफ भूख हड़ताल, अंबेडकर वादियों ने खोला जाति के खिलाफ मोर्चा, एंटीकास्ट बिल SB 403 पर गवर्नर के साइन कराने के लिए अनशन पर बैठे अंबेडकरवादी। ये तस्वीरें अमेरिका के कैलिफोर्निया से आई हैं। अमेरिका में जातिवाद का अंत करने के लिए ये लोग अनशन पर बैठ गए हैं। अंबेडकरवादियों ने जाति के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया। दरअसल अमेरिका के कैलिफोर्निया प्रांत में जाति के आधार पर भेदभाव को बैन करने वाला एंटी कास्ट बिल SB 403 राज्य की सीनेट से पास हो चुका है। स्टेट असेंबली में भी बहुमत से पास होने के बाद ये बिल अब कैलिफोर्निया के गवर्नर गेविन न्यूजोम की टेबल पर है। गवर्नर के साइन करते ही ये बिल कानून बन जाएगा और फिर कैलिफोर्निया में जाति के आधार पर भेदभाव करना गैर कानूनी घोषित हो जाएगा। यानी अमेरिका में जाति के खिलाफ सबसे बड़ा कानून बनने में बस गवर्नर के साइन ही बाकी हैं। इसलिए गवर्नर को जल्द से जल्द इस ऐतिहासिक एंटीकास्ट बिल पर साइन करने की अपील की जा रही है। कैलिफोर्निया कोलिशन फॉर कास्ट इक्विटी के बैनर तले तमाम अंबेडकरवादी संगठनों के प्रतिनिधि भूख हड़ताल पर बैठ गए हैं। J Beam and J Savitri. My name is Thanmori Sandarajan. I'm with Californians for Cast Equity, and I am one of the hunger strikers who will be fasting here until the bill SB 403 to end caste discrimination becomes law. We are fasting out of love and in a commitment to heal and reconcile our community out of this vicious discriminatory system of caste. We fast now for those that cannot speak out about this issue. We fast for those that have been unhoused because of caste discrimination. We fast for those that have lost their jobs because of discrimination in their workplace. And we fast for those that have faced verbal, physical, and sexual violence because of caste discrimination. This is an incredible civil rights issue of our time. We are lucky to live in the state of California where Governor Newsom has been a civil rights leader and has helped champion causes like the Marriage Equality Act. So now it is our turn. Caste oppressed people are coming out all around the state asking for a remedy from severe and grave discrimination. We ask for you to stand with us. You can hunger strike with us for an hour or for a day or the entirety of the fast, but we will not eat until this bill becomes law. We are united in love and unity, and we will be posting updates everywhere that we can on social media. Know that we do this for ourselves, and our ancestors are with us as we fast and we ground in our commitment to freedom. J Beam and J Savitri, and sign SB 403. लोगों की मांग है कि गवर्नर जल्द से जल्द इस बिल पर साइन करें और कैलिफोर्निया को जाति को बैन करने वाला पहला अमेरिकी राज्य बना दें। Dear Californians, my name is Dr. Singh and I am from California for Caste Equity. We are part of SB 403 team. SB 403 is on hunger strike starting today as a commitment to seek justice and end caste discrimination in California. Fasting is deeply rooted in Indian tradition to purify body and mind. When civil rights are at stake, we have to show stronger commitment for justice and freedom. And hence we are undertaking this hunger strike. We request people throughout the world who love justice and freedom, send us your support and love so that we can continue hunger strike till SB 403 becomes a law after Governor Newsom signs the bill. Love and peace for all. कैलिफोर्निया राज्य के एंटीकास्ट बिल SB 403 को कैलिफोर्निया की सीनेट भी पास कर चुकी है। 5 सितंबर को बिल के समर्थन में 31 वोट पड़े थे, जबकि विरोध में सिर्फ 5 वोट ही डाले गए। असेंबली में भी ये बिल पहले से ही पास हो चुका है। स्टेट असेंबली में हुई वोटिंग में SB 403 के पक्ष में 50 वोट पड़े थे, जबकि विरोध में सिर्फ 3 वोट ही डाले गए थे। अब बस गवर्नर के साइन की देरी है और फिर ये बिल कानून बन जाएगा। अमेरिकी इतिहास में इसे बहुत बड़ी घटना के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि इस बिल के कानून बनते ही कैलिफोर्निया में जाति के आधार पर भेदभाव करना गैर कानूनी घोषित हो जाएगा। जैसे ही गवर्नर इस बिल पर साइन करेंगे, ये कानून बन जाएगा और पूरे कैलिफोर्निया में लागू हो जाएगा। यानी जल्द ही कैलिफोर्निया अमेरिका का पहला राज्य बन जाएगा जहां जाति के आधार पर भेदभाव करना गैर कानूनी होगा।
जाति को प्रोटेक्टेड कैटेगरी का स्टेटस मिल जाएगा और फिर अगर किसी भी साउथ एशियन व्यक्ति ने किसी दूसरे व्यक्ति के साथ उसकी जाति के आधार पर भेदभाव किया या उसे जाति सूचक शब्द कहे या फिर उसे नीचा दिखाने की कोशिश की तो उसे कैलिफोर्निया की जेल में जाना होगा। कैलिफोर्निया की जेल जातिवादियों का इंतजार कर रही है। जातिवादियों को लगता था कि भारत की तरह ही वो अमेरिका में भी जातिवाद कर लेंगे और बच जाएंगे, लेकिन अब एंटी कास्ट लॉ SB 403 के तहत उन्हें कैलिफोर्निया की जेल में जाना पड़ेगा। नौकरी भी जाएगी और कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़कर अमेरिका से उन्हें तड़ी पार भी कर दिया जाएगा। इसलिए जातिवादी लोग इस बिल का विरोध कर रहे हैं, लेकिन गुरु रविदास और बाबा साहेब डॉक्टर अम्बेडकर की मानस संता ने जाति की इस बीमारी का पक्का इलाज करने में कोई कसर नहीं छोड़ रही। अब देखना यह होगा कि गवर्नर इस बिल पर कितनी जल्दी साइन करते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके जरूर लिखें। अमेरिका में जाति पर हो रही चोट के बारे में आप अपनी राय कमेंट के जरिए हम तक साझा करें। वीडियो को अन्य लोगों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील। साथियों, अगर आपको द न्यूज बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR कोड को स्कैन करें और न्यूज बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। QR कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है न्यूज बीक फाउंडेशन, अकाउंट नंबर है 02358700000640, IFSC कोड है SB000235, बैंक का नाम यस बैंक है और ब्रांच है नेहरू पैलेस दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।